إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار قال الله تبارك وتعالى في سورة البقرة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصم وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم عليك بالصوم فإنه لا عدل له رواه النسائي والأحمد وقال الإمام الباني رحمه الله حديث حسن حاضرین جمعہ پردہ نشین خواتین ملت چند ایام کے بعد ہم پر جو عظیم مہینہ وہ منتظر مہینہ جس میں قرآن کا نزول ہوا ہے جس میں اللہ کی رحمتوں کا برکتوں کا سعادتوں کا مغفرتوں کا نزول ہوتا ہے وہ برکتوں والا رحمتوں والا سعادتوں والا مغفرتوں والا خیر سگالی اور خیر خواہی والا مہینہ نزول قرآن کا مہینہ صدقہ تو خیرات کا مہینہ بھائی چارگی اور برادرانہ تعلقات کو فروغ دینے والا مہینہ جس میں قدم قدم پہ خیر ہوتا ہے وہ مہینہ سایہ فگن ہونے والا ہے سب سے پہلے اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک تعالیٰ ہمیں اور آپ کو سب کو صحت و تندرستی کے ساتھ رمضان المبارک نصیب فرمائے اور رمضان المبارک کا کما حق ہو حق ادا کرنے کی توفیق ارزانی بخشے آمین یا رب العالمین حاضرین اسی مہینے کی مناسبت سے میں نے آپ کے سامنے سورۃ البقرہ کی آیت نمبر 185 پڑھی ہے اللہ تبارک تعالیٰ نے اس آیت میں فرمایا رمضان کے مہینے کا تعارف کیا اس کی اہمیت اور فضیلت کو بیان کیا اور اس کی اہمیت اور فضیلت کا تعلق کس سے ہے اس کو بیان کیا اور اس کا تعارف کیا ہے اللہ تعالیٰ نے فرمایا
شهر رمضان الذي انزل فيه القرآن. یہ رمضان کا مہینہ ہے جس میں قرآن کا نزول ہوا ہے. سبحان اللہ, اللہ تعالیٰ نے رمضان کے تعلق سے سب سے پہلا لفظ جو کہا رمضان کی فضیلتوں کے لیے, رمضان کی برکتوں کے لیے, رمضان کی سعادتوں کے لیے, رمضان کی رحمتوں کے لیے, رمضان کے مقام و مرتبے کے لیے, رمضان کے تعارف کے لیے, رمضان کے انٹروڈکشن کے لیے اللہ تعالیٰ نے سب سے پہلا لفظ جو کہا وہ ہے نزول قرآن کا مہینہ ہے. رمضان کے ساتھ قرآن کا گہرا تعلق ہے. رمضان کو یہ مقام ملا ہے نزول قرآن کی وجہ سے. رمضان ہوا شہر القرآن ہے یہ شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن, جس میں قرآن نازل کیا گیا ہے. اللہ اکبر, آپ نے یہ جملہ بارہا سنا ہے, سننا چاہیے, سنانا چاہیے, حق رکھتا ہے. آب زر سے لکھنے سے تعلق رکھتا ہے یہ جملہ. یہ قرآن جس مہینے میں نازل ہوا اس مہینے کا مقام سارے مہینوں میں اونچا ہوا. یہ قرآن جس نبی پہ نازل ہوا اس نبی کا مقام سارے نبیوں میں اونچا ہوا. یہ قرآن جس شہر میں نازل ہوا اس شہر کا مقام تمام شہروں سے اونچا ہوا. یہ قرآن جس امت پہ نازل ہوا اس امت کا مقام سارے امتوں میں اونچا ہوا. یہ قرآن جس غار میں نازل ہوا اس غار کا مقام تمام غاروں میں اونچا ہوا. یہ قرآن جس رات میں نازل ہوا اس رات کا مقام سارے راتوں میں اونچا ہوا. یہ قرآن جس کے پاس سب سے زیادہ ہے اس کا مقام سب سے اونچا ہوتا ہے. ایک بچہ حافظ قرآن ہے, وہ بچہ ہے اچھے سے قرآن پڑھتا ہے, محفل میں ہزاروں کے لوگ ہوں گے, بڑے بڑے ڈاکٹر, ماسٹر, بیرسٹر, انجینئر اور پتہ نہیں کیا کیا مفکر ہوں گے, لیکن نماز کے لیے, تراویح کے لیے اسی کو آگے بڑھایا جاتا ہے جو قرآن سب سے اچھا پڑھتا ہے. اور نبی نے بھی فرمایا تم میں سب سے زیادہ جو اچھا قرآن پڑھتا ہے اس کو سامنے کیا کرو. اللہ اکبر, یہ قرآن کا مقام ہے میرے بھائیو. قرآن جس کے سینے میں آ جائے اللہ کا کلام اس کے ساتھ ہے, اللہ کا کلام ہے یہ قرآن. اور یہ قرآن روئے زمین پر اللہ کا کلام ہے, اللہ کا کلام ہے جس کا تعلق اللہ کی ذات سے ہے, اللہ کی پرسنلٹی سے ہے, اللہ کی شخصیت سے ہے. اللہ کا کلام ہے. کائنات میں جتنی چیزیں ہیں یہ سارے کے سارے مخلوق ہیں. ایک دن فنا کے گھاٹ اترنا ہے, سب کو فنا ہونا ہے. کل من علیہا فان ویبقا وجہ ربک ذو الجلال والاکرام, سب کو فنا ہونا ہے. رب کائنات کی ذات کو فنا ہونا نہیں ہے, اس کو بقا حاصل ہے. اور رب کی ذات سے تعلق رکھنے والا یہ قرآن ہے, اللہ کا کلام ہے, ورڈز آف اللہ ہے یہ. اللہ اکبر, اسی لیے اس کے ساتھ جس کا ادنا تعلق جڑ جاتا ہے اس کا مقام سب سے اونچا ہو جاتا ہے. سبحان اللہ, شہید شہداء وحد, وحد کے وہ شہداء جن کا اتنا بڑا اونچا مقام ہے. اللہ اکبر, سید الشہداء کے لقب پانے والے شہیدوں کو ایک قبر میں دو دو تین تین کو رکھنے کی باری آئی. شہادہ زیادہ ہے, لاش زیادہ ہے, فرصت نہیں ہے 70 قبریں کھودنے کے لیے. نبی نے فرمایا ایک ایک قبر میں دو دو تین تین لاشوں کو رکھو. جب لاشوں کو اتارنے کی باری آئی, صحیح بخاری کی حدیث ہے, اللہ اکبر, اور وہ بچے جو قرآن حفظ کر رہے ہیں سنو, کان کھول کے سنو, تمہارا کتنا اونچا مقام ہے. کیونکہ شیطان تمہیں قدم قدم پہ بہکائے گا, پریشان کرے گا. اہل علم نے لکھا ہے سب سے زیادہ شیطان جس کے پیچھے پڑتا ہے وہ ہے حافظ قرآن کے پیچھے. جو قرآن حفظ کرتا ہے نا اس کے پیچھے شیطان بہت لگا رہتا ہے, اس کے جسم کے ساتھ, اس کے صحت کے ساتھ, اس کے مینٹالٹی کے ساتھ, اس کے اخلاق و عادات اطوار کے ساتھ, اس کے دوست احباب کے ساتھ اس کو دور کرنے کی کوشش کرتا ہے. اسے دیکھو کتنے بچوں نے حفظ شروع کیا لیکن ختم نہیں کر پایا, جو کر لیا بہت بڑی بات ہے. اللہ اکبر. اور دوسرے نمبر پہ سب سے زیادہ جن کے پیچھے لگتا ہے شیطان وہ ہے علماء, دین علم جن کے پاس ہے. ان کو گمراہ کر دو سارے عوام کو گمراہ کرنے کی طرح ہے. حاضرین میں عرض کر رہا تھا, تو جب شہداء احد کے لاشوں کو قبر میں رکھنے کی باری آئی, اللہ کے رسول سے صحابہ اکرام نے پوچھا کہ اللہ کے رسول بتائیے
किसकी लाश को सबसे पहले रखे। ये तीनों सहाबा, तीनों बदरी है, तीनों वहदी है, तीनों बड़े बड़े हैं, साबिकीन अव्वलीन है, किसको पहले रखूं हमें समझ में नहीं आ रहा है। अल्लाहु अकबर, कान खोल के सुने। नबी ने इस मुकाम पर भी इमामत के लिए कुरान को बुनियाद बनाया, इस मुकाम पे शहीदों के बीच में भी ऊंचे मुकाम के लिए कुरान को फैसल बनाया। नबी ने फरमाया कद्दिमुहु अक्सरुहुम कुराना, कद्दिमुहु अक्सरुहुम कुराना, इनमें सबसे ज्यादा जिसको कुरान याद है उसको कब्र में पहले रखो। अल्लाहु अकबर, ये कुरान का मुकाम है मेरे भाइयों। कुरान के निस्बत हो जाए, हाफिज कुरान के माँ बाप को कल क़यामत के मैदान में सारे लोगों के सामने ताजपोशी की जाएगी, उनके सरों में ताज रखा जाएगा, क्या माहौल और समा होगा। अल्लाह अकबर, जहां लोग तरस जाए, बिलक जाए, सिसक जाए, बिलकते सिसकते हुए, ऐसे वक्त में उनकी ताजपोशी हो। आज किसी को 100 रुपए की शाल पोशी कर दे, कितनी खुशी होती है वहां सारे लोगों के सामने रब्बे कायनात अल्लाह अकबर ऐसे लोगों की ताजपोशी का हुक्म देगा। कितना ऊंचा मुकाम है यह रमजान शहरुल कुरान। कुरान क्या है, क्यों इसका ये उतना ऊंचा मुकाम है? कुरान क्या है, फरमाया शहरु रमजान अल्लज़ी उनज़िला फीहिल कुरान। कुरान क्या है, हुदल लिन्नासी व बय्यिनातिन मिनल हुदा वल फुरकान। कुरान ये हिदायत का सर चश्मा है, गाइडेंस के लिए मंबा है, मखजन है, हिदायत पाना है, हिदायत हासिल करना है, सही रास्ता पाना है, दीनी मामलात में, दुनियावी मामलात में, कयादत और सियादत में, जहाबानी और जहादारी के मामलात में, उलूम व फुनून के मैदान में, इबादत में, अकायद में, अखलाक में, मामलात में, सलूक में, इस्तदलाल में, नजर में, फिक्र में, दावत में, तबलीग में, हर चीज में हिदायत पाना चाहते हो, कुरान पढ़ो। अल्लाह ताला ने इसके तारुफ में फरमाया हुदल लिन्नास, हुदल लिल मुस्लिमीन नहीं कहा है। सारे दुनिया के लोगों को हम ये पैगाम देते हैं, हिदायत चाहते हो, गाइडेंस चाहते हो। आज के इस दुनिया में जो परेशान हाल है सब लोग, क्या मालदार क्या गरीब है, क्या बड़ा है क्या छोटा है, क्या बूढ़ा है क्या नौजवान है, क्या मर्द है क्या औरत है, क्या मालदार क्या गरीब है, हर एक परेशान परेशान हाल है। कुरान पढ़ो, इसमें सुकून है, इत्मीनान है, हिदायत है। कुरान ये हिदायत का सर चश्मा है। हुदल लिन्नासी व बय्यिनातिन मिनल हुदा वल फुरकान, हक और बातिल के दरमियान फर्क करने वाली किताब है ये। आपको समझ में नहीं आ रहा है हक क्या है, बातिल क्या है, कौन हक पे है कौन बातिल पे है, कुरान पढ़ो, कुरान का मुताला करो, समझ में साफ आ जाएगा हक क्या है। फुरकान, फमन शहीद मिनकुम अश्शहर फलयसुम, और जिसको ये महीना मिल जाए उसको रोजा रखना है, वाजिब है, फर्ज है। रोजे का हुक्म, उसकी अहमियत और महीने की अहमियत और कुरान, कुरान का तारुफ, सब कुछ अल्लाह ताला ने शॉर्ट और स्वीट अंदाज में बयान फरमा दिया है। हज़रत गिरामी, ये कुरान के नुजूल का महीना है रमजान। आइए रमजानुल मुबारक की अहमियत के ताल्लुक से अहले इल्म ने क्या कुछ लिखा है। रमजान की फजीलत के लिए कुरान से उसका साथ रिश्ता जोड़ा गया। कुरान ये हिदायत का सरचश्मा है। जब कुरान हिदायत का सरचश्मा है और इसका नुजूल हुआ है रमजान में, तो अहले इल्म ने लिखा है कुरान ये किताबे हिदायत है, रमजान ये माहे हिदायत है। अल्लाह अकबर, हाँ ये माहे हिदायत है। रमजान में जिसको हिदायत नसीब हुई नहीं हुई, रमजान में जो नेक नहीं बना बन सका, रमजान में जो मगफिरत नहीं करवा सका, उससे बड़े बदनसीब कोई है? बोले, है। इसीलिए कहा कि देखो कुरान किताबे हिदायत है, उसका नुजूल रमजान में हुआ है, तो रमजान ये माहे हिदायत है। अल्लाह अकबर, सही रिवायत है, प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया इदा काना अव्वल लैलतिन मिन रमजान औ मिन शहर रमजान सुफिदतिश शयातीन। जब रमजान की पहली रात आती है, मालूम यह हुआ कि रमजान का आगाज रात से यानी मगरिब से ही है। जो लोग कहते फजर से, वो गलत बात है। याद रखो इदा काना अव्वल लैला, जब पहली रात होती है, रात से इसका आगाज है, दिन से नहीं है। इदा कान अव्वल लैलतिन मिन शहर रमजान, रमजान की जब पहली रात होती है, सारे बड़े बड़े शैतान को जकड़ दिया जाता है, बड़े बड़े शैतान को जकड़ दिया जाता है, और जन्नत के दरवाजे खोल दिए जाते हैं, जहन्नम के दरवाजे बंद कर दिए जाते हैं। गुल्लिकत अबवाबुल अबवाबु जहन्नम अबवाबुन नार,
जहन्नम के दरवाजे बंद कर दिए जाते हैं, एक दरवाजा भी खोला नहीं जाता है। जन्नत के सारे दरवाजे खोल दिए जाते हैं, एक दरवाजा भी बंद नहीं किया जाता है। और अल्लाह अकबर, एक पुकारने वाला ऐलान करता है, वनादा मुनादी, ऐलान करने वाला ऐलान करता है, या बागी अल खैर अकबिल, या बागी अल शर अक्सर, ऐ खैर के तलबगारों, ऐ खैर के चाहने वालों, ऐ खैर के मुतलाशियों, आगे बढ़ो आगे बढ़ो। ये खैर का महीना है, ये मगफिरत का महीना है, इबादतों का महीना है, सआदतों का महीना है, रहमतों का महीना है, बरकतों का महीना है। मगफिरत तलब करो, रहमत हासिल करो, बरकतें हासिल करो, आगे बढ़ो, खैर खैर का महीना है। इतना सारा जतन करता है अल्लाह ताला, इतनी सारी बंदोबस्त करता है, फिर भी नेक नहीं बन सका, उससे बढ़ के बदनसीब कोई है? बोले है? इसीलिए इस महीने को पाके वो मुत्तकी नहीं बन सका, सबसे बड़ा बदनसीब है। इसीलिए अल्लाह अकबर, रमजान के इस्तकबाल के लिए सबसे पहले ये हदीस अपने दिलो दिमाग में बिठा ले, ये फरिश्ते जिब्राइल की बद्दुआ है। और फरिश्तों में अफजल तरीन फरिश्ते की बद्दुआ, इंसानों में, नबियों में अफजल तरीन इंसान प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आमीन कहना है। और जुमा के वो मुबारक साथ जिसमें दुआएं कबूल होती है, मेंबर पे चढ़ते वक्त की बात है, मुसद्दर हाकिम की रिवायत है, अल्लाह अकबर, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेंबर की पहली सीढ़ी पर कदम रखे, फरमाया आमीन, है कि नहीं? दूसरी सीढ़ी पर कहा आमीन, तीसरी सीढ़ी पर कहा आमीन। उसमें फरागत के बाद, जुमा से खुतबे से फारिग होने के बाद सहाबा किराम ने अर्ज की, अल्लाह के रसूल, आपने अपने मामूल के खिलाफ ये काम क्यों किया? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या फरमाया? अच्छी तरह से दिलो दिमाग में बिठा ले और अपने आमाल का जायजा ले। नबी ने फरमाया, मिंबर की पहली सीढ़ी पर कदम रखा, फरिश्ते आए, आने के बाद कहा, जिसको जिसको रमजान का महीना मिल गया और अपने गुनाहों की मगफिरत नहीं करवा सका, बदनसीब है वो, और बदनसीब है, बदबख्त है वो इंसान, दुआ के नाकाम और नामुराद है, और बदनसीब हो जाए, नाकाम और नामुराद हो जाए। मैंने कहा आमीन, अल्लाह अकबर। फरिश्ते की बद्दुआ, रमजान पाए और अपने गुनाहों की मगफिरत नहीं करवा सके, सबसे बड़े बदनसीब है वो इंसान। याद रखे, ये टारगेट बनाए, रमजान का मकसद ही है हुसूल मगफिरत। अब देख लें, रमजान के ताल्लुक से जितनी बातें हैं, सब के आखिर में कहा कि मगफिरत हासिल हो जाए, मगफिरत हासिल हो जाए। यहां पर भी कहा कि देखो मगफिरत है। और दूसरी बात, अम्मा आयशा रदियल्लाहु ताला अन्हा ने फरमाया, तिर्मिजी की रिवायत, अल्लाह के रसूल, जब मुझे हमें लैलतुल कदर के बारे में पता चल जाए, लैलतुल कदर में हम क्या पढ़ें, नबी ने सिर्फ मगफिरत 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 के लिए कहा, अल्लाहुम्मा इन्नका अफुवन तुहिब्बुल अफ्वा फाफ अन्नी, ऐ अल्लाह ताला तू माफ करने वाला है, सरापा था तू माफी और माफी है, माफी को पसंद करता है, तू मुझे माफ कर दे। अल्लाह अकबर, माफी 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 माफी, यही है। जिसको रमजान मिल गया, मगफिरत हासिल हो गई, वो कामयाब है, वो कामयाब है। और रमजान मिलके जिसको मगफिरत हासिल नहीं हुई, वो कामयाब है, वो कामयाब नहीं है। एक बात मुझे कहने दीजिए, हम रमजान पाते हैं लैलतुल कदर में, रो रो के गिड़गिड़ा के अल्लाह ताला से दुआ करते, अल्लाह मुझे माफ कर, तू माफ करने वाला है, मुझे माफ कर। क्या अल्लाह ताला अगर मुझे और आपको पूछे, क्या तूने अपने भाई को माफ किया, क्या तूने अपने पड़ोसी को माफ किया, क्या तूने अपने मुतालिक लोगों को माफ किया, या दिल में कीना कपट, सीने में बोक्स, नफरत हसद रख दिया है, लोगों के कान मरने की वजह से तूने भी कान भारी कर लिया है, और पता नहीं क्या क्या हरकतें, सारे एहसानात को फरामोश कर दिया है, और एक बात की वजह से एहसान फरामोश होते हैं वो लोग, जो जिंदगी के एहसानात को एक बात की वजह से फरामोश कर देते हैं, और अपने हमदर्दों को, खैरखाओं को फरामोश करके कान भरने वालों को, काम करने वाले नहीं, कान भरने वालों की कदर करते हैं। याद रखो मेरे भाइयों, रमजान के इस्तकबाल में इन सारी बातों को याद रखो, सीना बेकीना रखो। रब, जब आप और हम रब से मगफिरत तलब करते हैं, आप भी अपने सब को माफ करना सीखो। याद रखें मेरे भाइयों, ये मगफिरत का हुसूल मगफिरत का महीना है। हाजिर निगरामी, मेंबर की दूसरी सीढ़ी और तीसरी सीढ़ी भी बाकी रह गई, वो भी बहुत इबरतनाक है, बता देता हूं, गर्चे वो मौजू से ताल्लुक नहीं रखता है। दूसरी सीढ़ी पर कदम रखा, कहा, जिसके सामने मेरा नाम आए और उसने दरूद नहीं पढ़ा, वो भी नाकाम और नामुराद हो जाए। और तीसरी सीढ़ी पे कहा कि देखो, जिसको बूढ़े वालिदैन मिल गए और वो अपने गुनाहों की मगफिरत नहीं, बूढ़े वालिदैन मिल गए और उनकी खिदमत करके जन्नती नहीं हो सका, बड़े बदनसीब है वो इंसान। बूढ़े वालिदैन आपके घर में है या आपके
लिए जन्नत आपकी मुट्ठी में है, जन्नत हासिल कर लो, खिदमत करो, जितनी आजमाइश आए, जितने सब्र आजमा हो, याद रखो उतने ज्यादा आपको पल पल कदम कदम पे आपको अजर मिल रहा है, अजर मिल रहा है। हाजरीन गिरामी, यह रमजानुल मुबारक का महीना है, आइए इस महीने में हमें क्या क्या करना है मुख्तसरन अंदाज में हम जायजा लेते हैं ताकि अभी से उसकी तैयारी में लग जाएं। हाजरीन, रमजान के महीने में सबसे पहले हमें जिस बात का एहतमाम करना है वो है रोजा, हमें रोजा रखना है, रोजे कसरत से रखना है। याद रखें मेरे भाइयों, ये रोजे की क्या अहमियत है, आइए रमजान के रोजे की फजीलत और अहमियत के ताल्लुक से, मैंने खुतबाए मसना के बाद आयत के बाद जो हदीस पढ़ी है उस सुनन नसाई और मुसद अहमद की रिवायत है। इस हदीस में अबू उमामा अल बाहिली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सवाल करते हैं कि अल्लाह के रसूल मुझे एक ऐसा अमल बता दीजिए जिसके बराबरी कोई नहीं कर सकता है, मुझे कोई ऐसा अमल बता दीजिए जो मुझे जन्नत में दाखिल कर दे, मुझे कोई ऐसा अमल बता दीजिए जो सबसे अफजल हो। मुख्तलिफ रिवायतों के साथ ये अल्फाज आए हुए हैं। तो प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस मौके पर अबू उमामा अल बाहिली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से फरमाया, अलैका बिस्सौम, रोजे की पाबंदी करो, रोजा रखा करो, फर्ज हो, नफिल हो, सुन्नत हो, रोजा कसरत से रखा करो। फइन्नहु ला इदलाला, इसलिए कि रोजे की बराबरी कोई नहीं कर सकता है, रोजे की बराबरी कोई नहीं कर सकता है। अल्लाह अकबर, कोई इबादत रोजे की बराबरी कर नहीं सकता है। शहादत, अल्लाह अकबर, कितना ऊंचा मुकाम है, हा? शहादत कितना ऊंचा मुकाम है, शहादत का मुकाम और बराबरी कोई नहीं कर सकता है। लेकिन रमजान के रोजे और ये रोजा अल्लाह अकबर बसावकात उससे आगे बढ़ा देते हैं। आपने तलहा बिन उबैदुल्लाह रजी अल्लाह ताला अन्हु की वो हदीस बारह सुनी है, सुनाना भी चाहिए। वो कहते हैं दो भाई या दो दोस्त फुला कबीले से एक साथ इस्लाम कबूल किए, एक साथ हिजरत किए, एक साथ जंग में शामिल हुए, दोनों के अमाल एक सा हैं और उनमें से एक जिहाद में शामिल होकर शहादत की मौत पाए और दूसरे एक साल बाद फितरी मौत वफात पाए। मैंने ख्वाब में देखा जन्नत का दरवाजा खुला, दोनों दोस्त साथ में हैं, लेकिन जन्नत से आने वाले उस साहिब ने, जन्नत के जन्नती आदमी ने उसको सबसे पहले उसको जन्नत में लेके गया जो एक साल बाद वफात पाया। मैं बड़ा ताज्जुब किया, शहादत ये कितना ऊंचा मुकाम रखती है, शहादत इतना ऊंचा मुकाम रखती है और शहीद के मुकाबले में इसको पहले जन्नत में दाखिल होने का मौका मिला। मुझे बड़ा ताज्जुब हुआ, मैं उठा, जागा, प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर होके दरियाफ्त किया, अल्लाह के रसूल क्या माजरा है। आपने फरमाया सहाबी क्या तुमने देखा नहीं, अमा तारा क्या तुमने देखा नहीं, क्या तुमने गौर व फिक्र नहीं किया, वो सहाबी जो एक साल बाद वफात पाए हैं उसको एक रमजान मिला जो शहीद को नहीं मिला था। एक रमजान में उन्होंने इतने सियाम कयाम इबादत जिक्र अस्कार तिलावत सदकात खैरात इतनी नेकियां बटोरे हैं, अल्लाह अकबर, उसकी वजह से वो आगे पहले जन्नत में चले गए। सुभान अल्लाह, हमारी जिंदगी में कितने रमजान आए भाई, सहाबी को एक रमजान मिला और शहादत से ऊंचा मुकाम हासिल कर लिए, हमें और आपको कितने रमजान मिले। हम रमजान के खुशनसीब या बदनसीब जायजा लें और अहद करें, तहिया करें, क्या हमें करना है। अहले इल्म ने इससे भी इस्तदलाल किया है, नबी ने फरमाया लखलूफ फमिस्साइम, रोजेदार के मुंह की बदबू, रोजेदार की मुंह की बदबू अल्लाह के पास अत्यबु इंदल्लाह मिन रेहिल मिस्क, मुश्क कुस्तूरी की खुशबू से बढ़ के है। अल्लाह अकबर, ये रोजेदार की मुंह की बदबू, इसे लोग कहते हैं कि मिसवाक नहीं करना, बदबू रहने देना, ये गलत बात है, ये गलत इस्तेदलाल है। उसका ताल्लुक मुंह यानी पेट के मैदे से है, कितना मिसवाक करो वो आएगी क्योंकि मैदा खाली है। याद रखो मिसवाक नबी करते थे रोजे की हालत में भी। बहरहाल तो अहले इल्म ने इस्तदलाल किया है कि देखो जन्नत जो शहीद इंसान है उसके बारे में भी अल्लाह के रसूल ने फरमाया शहीद को उसके खून से लथपथ कपड़े में ही दफन करना है, ये खून उसके लिए बदबूदार नहीं होंगे, कस्तूरी मुश्क से भी खुशबूदार अंदाज में उठेंगे। अल्लाह अकबर, या शहीद के उन खूनों को भी कस्तूरी खुशबू से भी तशबीह दी गई है, उससे बढ़ के कहा गया, और रोजेदार के मुंह के बदबू को भी उसके बराबर उससे बढ़ के करार दिया गया। अल्लाह अकबर, कितना ऊंचा मुकाम है ये रोजे का। हाजरीन,
इसीलिए सलफ सालिहीन रमजान के महीने का इंतजार करते थे, 6-6 महीना दुआ करते थे अल्लाह ताला से, अल्लाह हमें रमजान नसीब फरमा। रमजान गुजरने के बाद 6 महीना दुआ करते थे, अल्लाह जो इबादतें हमने रमजान में की है उनको कबूल फरमा ले, क्योंकि इबादत कर लेना बड़ी बात नहीं है, इबादत अल्लाह के पास कबूल हो जाए ये सबसे बड़ी बात है। अपने बहुत इबादतें की है, एक भी कबूल नहीं हुई, क्या फायदा है, कम ही की है लेकिन अल्लाह के पास काबिले कबूल हो गई, ये सबसे बड़ी बात होती है। हज़रत निगरामी, और जो जानबूझ के रोजा छोड़ता है, जानबूझ के रोजा छोड़ता है उसके वाईद भी सुन ले कितना बड़ा गुनाह उसको होने वाला है। सुभान अल्लाह, यही अबू उमामा अल-बाहिली रज़ी अल्लाह ताला अनु फरमाते हैं, प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मुझे ले जाया गया, ख्वाब में दिखाया गया एक दुश्वार गुजार पहाड़ पे, ताकि चढ़ो, मुश्किल से चढ़ा, वहां जाकर देखा कुछ लोगों को उल्टा लटका दिया गया, उनके जमड़ों को पाचों को तो चीरा चीरा जा रहा है, चीर के यहां तक कनपट्टी तक लाया जा रहा है, खून बह रहा है, चीख रहा है, चिल्ला रहे हैं, बहुत बहुत भयानक आवाज उनकी है। मैंने पूछा कौन बदनसीब लोग हैं ये जिनके साथ ये हशर हो रहा है, नबी से फरमाया फरिश्ते ने, ये वो लोग हैं जो वक्त से पहले रोजा इफ्तार कर लिया करते थे, वक्त से पहले रोजा इफ्तार कर लिया करते थे। अब ये सोचे, वक्त से पहले रोजा इफ्तार कर लिया है उसके लिए इतनी संगीन वईद और सजा है, जो तंदुरुस्त रहकर हट्टा गट्टा रहकर रोजा रखता ही नहीं है वो तो काफिर है, काफिर है। क्यों? इस्लाम के अरकान में से एक रुकन का इनकार, इनकार चाहे अमली तौर पर हो, जुबानी तौर पर हो, वो काफिर है। जिन लोगों ने कहा कि हम ज़कात नहीं देंगे, उनके साथ जंग का ऐलान हुआ नहीं हुआ, तो ज़कात का इनकार करने वाला काफिर है, नमाज ना पढ़ने वाला काफिर है कि नहीं है, रोजा नहीं रखने वाला काफिर है। उल्टा जो लोग मजाक उड़ाते हैं, मजाक उड़ाते हैं कि ये भूखे पेट रहकर क्या करते हैं, ये क्या है, ये गरीबों का काम है, मालदार, याद रखो वो तो अशद्द कुफर है, वो अशद्द कुफर है। अल्लाह ताला ने सूरह तौबा में फरमाया, अबिल्लाहि वायाती व रसूली कुंतुम तस्ताज़ियून, क्या तुम अल्लाह के साथ, अल्लाह की आयतों के साथ, अल्लाह के अहकाम के साथ, नबी के साथ मजाक उड़ाते हो, कफर तुम बादा ईमानिकुम, ईमान के बाद एक कुफर है, कुफर है, कुफर है। तो मजाक और इनकार जबानी भी होता है, अमली भी होता है। आपने जबान से कहा नहीं कि रोजा कुछ नहीं है, लेकिन कभी आपने रोजा रखा नहीं है, और रोजा जब आ जाए उस वक्त आपको बीमारियां परेशानियां शुरू होती है। अल्लाह हिफाजत फरमाए, अगर वाकई माने में किसी को है तो और बात है, लेकिन आप जरा सोचें, सहाबा इकराम छोटे छोटे बच्चों को रोजा रखवाने की प्रैक्टिस कराते थे, जब वो शाम में असर के बाद वो भूख से रोते थे उनको खिलौने देते थे, खिलौने से खेलने वाले कितने छोटे बच्चे होंगे सोचो। आज हम लोग पांच बच्चा तरस खाते हैं, ये हैं वो हैं, बच्चा वो है, याद रखो मेरे भाइयों, बच्चा फितरत सलीमा पे है, इसीलिए अगर एक दिन ना जगाए, आज मुझे जगाना अब्बू जी अब्बा अम्मा जान, जगाए नहीं तो बच्चे सुबह में उठ के लड़ते हैं, रोते हैं, क्यों जगाया नहीं, क्यों, या बागी अल खैर अकबिल, खैर के चाहने वाले चूंकि वो फितरत सलीमा पर है, इस्लाम पे है, फितरत पे है, उनके दिल में वो शौक और जज्बा है। अल्लाह अकबर, देखो बच्चे कैसे रमजान में मस्जिदों में आते हैं, क्या खुशी मनाते हैं, आश लेने के लिए जाते हैं, ये खुशी का माहौल है मेरे भाइयों, याद रखो ये खुशी अल्लाह की तरफ से उतरती है, नाजिल होती है, इनको रोको मत, इनको मौका दो। लेकिन वो बदनसीब इंसान हट्टा गट्टा बड़ा है, तंदुरुस्त है, जसामत और कदामत में इस बच्चे से गया गुजरा है, सहाबा इकराम ऐसे बच्चे जो खिलौने से खेलते हैं उनको खिलौना देकर जी बहलाया करते थे, ताकि शाम तक, शाम हो जाए, सूरज ढल जाए और रोजा रख ले। हम कभी करते हैं, हम कभी करते हैं, हम नहीं करते, क्या करते हैं, मासूम रोजेदार न्यूज़पेपर में देते हैं फोटो नाम लेने के लिए, क्यों भाई, अल्लाह के वास्ते किया करो, ये मासूम रोजेदार के फहरिस्त में शामिल मत हुआ करो। हज़रत गिरामी, ये रोजा एक ऐसी इबादत है मेरे भाइयों, इसका मुकाम इतना ऊंचा क्यों हुआ, शहीद जो शहीद होता है, याद रखो उसके पास भी रियाकारी हो सकती है, रियाकारी हो सकती है, तभी तो तीन इंसान जिनको सबसे पहले जहन्नम में डाला जाएगा उनमें शहीद भी हैं, रियाकारी बहादुरी के जौहर दिखाने के लिए किया है। दुनिया जितनी इबादतें सब में रियाकारी का शाइबा हो सकता है, उससे पहले भी, उसके बाद भी, उसके साथ भी, नमाज हो, नमाज हो, सदका तो खैरात हो, और इसी तरह से हज हो, जकात हो, जो भी हो, शहादत हो, लेकिन रोजा एक ऐसी इबादत है इसमें रियाकारी का शाइबा हो ही नहीं सकता, हो ही नहीं सकता। इसीलिए अल्लाह ताला ने फरमाया हदीस कुदसी, अस्सौमु ली वाना अज्जी भी,
रोजा मेरे लिए है महज, क्योंकि अगर रोजेदार रोजा रखता है वो खालिस अल्लाह के लिए ही रखता है। घर में जाके खा लो कौन देखने वाला है, वो अल्लाह के लिए ही रखता है। घर में जाके बीवी से मिलो कौन देखने वाला है। इसीलिए उस हदीस में आगे फरमाया यदाउ ताआमहु व शहवतहु लिअजली, मेरे लिए उसके पास उसके बिस्तर में बीवी मौजूद है, कोई रोक ठोक नहीं है, खाना मौजूद है, कोई रोक ठोक नहीं है, लेकिन वो एक सेकंड का इंतजार करता है, एक सेकंड भी नहीं हुआ है तब भी वो नहीं खाता है, ये बताने के लिए अल्लाह मैं तेरा गुलाम हूं, मैं तेरा बंदा हूं, तेरे हुक्म के बगैर एक मिनट भी आगे नहीं बढ़ूंगा, एक कदम भी आगे नहीं बढ़ूंगा, महज अल्लाह के लिए रखता है। अल्लाह अकबर। इसीलिए कहा रोजेदार के लिए दो खुशी की घड़ियां हैं, एक वो जब रोजा इफ्तार करता है, शायद को रोजेदार होगा इफ्तारी के वक्त उसको खुशी नसीब ना हो, और ये वो वक्त तुमने रोजा अल्लाह के लिए रखा है, चलो अब अल्लाह से डायरेक्ट मुलाकात करो। वह इंदा लिकाए रब्बी, अल्लाह अकबर, वह है ना ले ये है ना यल्का रब्बा, जो अपने रब से जब वो मुलाकात करेगा। अल्लाह अकबर। रोजेदार तुम्हारे लिए जन्नत का दरवाजा है, रैयान, रैयान एक दरवाजा है, रैयान सही नाम है, अयान कोई सही नाम नहीं है, अयान बिल्कुल गलत नाम है, मीनिंग लेस है, याद रखो। आज हम जो इस्लाम नहीं देखते हैं, किसी एक्टर एक्ट्रेस को देखते हैं, अयान मीनिंग लेस है, रैयान सही नाम है, सही माना है, रयान ये जन्नती, जन्नत की दरवाजा है, जन्नतियों को वहां से बुलाया जाएगा। अल्लाह अकबर। क्या समा कि अल्लाह के लिए हमने भूख को प्यास को सबको बर्दाश्त किया है, अब रब से मुलाकात हो रही है, अल्लाह ही बदला देगा, कितना बड़ा बदला देगा अब तसव्वुर भी नहीं कर सकते हो। रोजेदारों ये तुम्हारा मुकाम मर्तबा है, रोजे में रियाकारी बिल्कुल नहीं हो सकती है, रोजा महज अल्लाह के लिए रखता है। रोजा कसरत से रखने से अल्लाह ने फरमाया कि देखो वो अंतसुमु खैरल लकुम, रोजा रखो तुम्हारे लिए खैर है, रोजे में खैर है, रूहानी खैर है, जिस्मानी खैर है, और दुनिया भी खैर है, उखरा भी खैर है, रोजे की दुनिया भी खैर, गैर मुस्लिम भी रमजान के महीने का इंतजार में बैठे रहते हैं, हाँ कब रमजान आएगा और हमारी तिजारत और कारोबार में चार चांद लगेगा, है नहीं। ये रमजान की बरकतें मेरे भाइयों, इसकी रहमतें हैं जो गैरों को भी फायदा होता है। रमजान में रोजे रखा करें, उसका तहिया कर लें, और ऐसी चीजों से परहेज और गुरहेज करें जिनसे हमारा रोजा खराब हो जाते हैं, हमारी इबादतें बर्बाद हो जाती हैं, रियाकारी दिखावा, उससे गुरेज और परहेज करें। इसी तरह से याद रखें मेरे भाइयों, प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया मन सामा रमजान ईमानन वहतिसाबा غفر له ما تقدم من ذنب, जिसने रमजान के रोजे रखे ईमान के साथ, ईमान व अकीदा तौहीद खालिस हो, शिर्क बिदात खुराफात से दूर हो, उसी के रोजे अल्लाह के पास काबिल कबूल है। واحتساب ثواب की उम्मीद, यानी नबी के तरीके पर रोजा रखा है उसी के रोजे अल्लाह के पास काबिल कबूल है, उसके पिछले सारे गुनाह माफ कर दिए जाते हैं रमजान में। और एक काम जो हमें और आपको करना है, रमजान में कुरान से रिश्ता जोड़ ले। मुहद्दिसीन हदीस का दर्स बंद कर देते थे, क्यों? कहा कि ये कुरान का महीना, कुरान तिलावत करना, कुरान पढ़ना पढ़ाना सीखना सिखाना। अरे भाइयों, जिनको कुरान पढ़ना नहीं आता, यहां तहिया कर ले, इरादा कर ले, इस रमजान में हम कुरान तजवीद के साथ पढ़ना सीखेंगे। जिनको पढ़ना आता तजवीद के साथ, वो तहिया कर ले कि कुरान सारा का सारा तर्जुमे के साथ पढ़ेंगे, और जिनको तर्जुमे के साथ आता है वो पढ़े, तर्जुमा पढ़े, साथ साथ कुछ याद करने की कोशिश करें। ये कुरान इसका बड़ा ऊंचा मुकाम है, जिसके पास कुरान हो अल्लाह उसकी हिफाजत करता है, हिफाजत करता है। इन्ना नहनु नज़्ज़लना ज़िक्र व इन्ना लहू लहाफ़िज़ून, सूरह हिज्र में अल्लाह ने फरमाया हमने कुरान को नाजिल किया, कुरान की हिफाजत हम करने वाले हैं। अहले इल्म ने लिखा, मुफस्सिरीन ने लिखा है, अल्लाह कुरान की भी हिफाजत करता है, साहिब कुरान की भी हिफाजत करता है, जिसके सीने में कुरान हो अल्लाह उसकी भी हिफाजत करता है। देखो सिर्फ हाफिज कुरान है, आलिम नहीं, कुछ नहीं, अल्लाह इतना ऊंचा मुकाम देता है, अरब दुनिया में इमामत करता है, लाखों में कमाता है, क्या मुकाम बनाता है। याद रखो ये कुरान की बरकत है मेरे भाइयों। रमजान कुरान का महीना बनाए, रमजान दुआओं का महीना है, इसीलिए अल्लाह ताला ने सूरह बकरा की आयत नंबर 184, 185, 186 में रमजान रोजे के अहकाम मसाइल बयान करने के बाद फरमाया वइदा सअलक इबादी अन्नी फइन्नी करीब उजीबु दावत अद्दाई इदा दआन फलयस्तजीबू ली वलियूमिनू बी,
जब मेरे बंदे आए नबी आपसे पूछे मेरे ताल्लुक से, आप कहो मैं करीब हूं, वसीला लेने की जरूरत नहीं है। बड़े बुजुर्गों पीरों का जरिया वसीला वो दुनियावी मिसाल है। अल्लाह जब डायरेक्ट सुनता है, जब बड़ा ओहदेदार बादशाह आपसे डायरेक्ट बात करता है, आप वसीले के जरिए से पीएसीए के जरिए से नहीं जाओगे। अल्लाह कहता है फइन्नी करीब उजीबु दावत दाइदा दान, हर पुकारने वाले की पुकार को मैं डायरेक्ट सुनता हूं, लिहाजा तुम मुझसे दुआ मांगो। रमजान ये दुआओं का महीना, कसरत से दुआ करे दुआ करे दुआ करे। और रमजान ये खैर सगाली खैर खाई का महीना है। मालदारों को चाहिए, अल्लाह ताला ये पैगाम देता है, तुम 12-13 घंटा भूख में रहकर जो तकलीफ बर्दाश्त किए, एहसास करो, एहसास करो कितने ऐसे इंसान हैं, गरीब हैं, जिनका सारा महीना रमजान की तरह गुजरता है। वो 4 घंटा 8 घंटा 10-12 घंटा नहीं, घंटों घंटे भूखे रहते हैं। उनके साथ खैर खाई का मामला करो, खैर सगाली का मामला करो, उनके साथ तुम सदका खैरात किया करो। इसीलिए प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में आता, रमजान आता तो गोया कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अजवद मिन रीहिल मुरसला, यानी तेज तुंद आंधियों से ज्यादा सदका तो खैरात करने वाले बन जाते। नबी कोई बड़े मालदार थे? हम तो वाजिबी ज़कात नहीं देते हैं। हाँ, ये वाजिबी दूसरों का हक आपके माल में है, आपका हक नहीं है। गरीब का हक आपके माल में है, वो नहीं देते हैं। अब दूसरा एक्स्ट्रा खर्च करना तो दूर की बात हो गई। मेरे भाइयों, खैर सगाली खैर खाई करें, ये रमजान इसका महीना है। रमजान का ताल्लुक क़याम रमजान से गहरा है। नबी ने फरमाया मन क़ाम रमजान ईमान वहतिसाबा, जिसने रमजान का क़याम किया ईमान वहतिसाब के साथ। क़याम भी नबी के तरीके पर करो, 8 रकात तरावी ही सुन्नत है, 8 से ज्यादा 20 रकात ये सुन्नत नहीं है। 20 रकात तरावी याद रखो किसी भी सही सनद से साबित नहीं है, सबके सब ज़ईफ बेबुनियाद रिवायतें हैं। और 8 रकात अम्मा आयशा फरमाती सही बुखारी की रिवायत है, नबी रमजान गैर रमजान 8 रकात से ज्यादा नहीं पढ़ते थे। अगर आप कहोगे कि भाई नफिल नमाज से पढ़ लिए तो क्या गया, हमारा सवाल ये नफिल नमाज आप 20 ही क्यों पढ़ते हो? कभी 20 से ज्यादा पढ़ो, 20 से कम पढ़ो, नफिल की नीयत से अलग बात है। जब तरावी की नीयत से पढ़ते हो, शरीयत में तय है, चलो मगरिब आज 5 रकात पढ़ लेता हूं, गलत क्या है? शरीयत ने तय किया है कौन सी चीज कहां कब कैसे करना है। नहीं, मैं इस मर्तबा जो है बहुत जबरदस्त तरीके से बाहर से कोई एक जंगली गाय या जंगली कुछ लाके जबा करूंगा, या ऐसी चीज जो शरीयत में साबित शुदा नहीं है, मैं लाके हिरन, मैं मिसाल दे रहा हूं, जायज हिरन जबा करूंगा। कितने में खरीदा? 5 लाख में। आपको अजर मिलेगा? कबूल होगी आपकी कुर्बानी? नहीं होगी। क्यों? शरीयत में नहीं है, ज्यादा कर लेने से नहीं होता है। हाँ, इबादत की कब कैसे कितना करना सब तय शुदा है। अब पूछते हरमाइन शरीफाइन में क्यों होता है? भाई हरमाइन शरीफाइन में जो तरावी होती है उनके वो इंटरनेशनल पॉलिटिक्स और उसके एग्रीमेंट का मसला है, एग्रीमेंट का मसला है। ठीक है, अगर आप कहते हो हरमाइन शरीफाइन में 20 क्यों है, तो आप वैसे ही पढ़ो, 10 रकात के बाद इमाम चेंज होते हैं, है ना? आप करते हो, वो लोग आमीन जोर से बोलते आप बोलते हो, पैर से पैर लगाते आप लगाते हो, रफुल अदाइन करते आप करते हो, हाँ इत्मीनान और सुकून के साथ करात होती आप होती है, वो अकीदे के अतबार से सही आपके हैं। आपने दसियों चीजों को छोड़ दिया, सिर्फ तेदाद को ले लिया है। मिल गई रे बा बोल के, हाँ एक चीज हमें मिल गई, वो क्या है? तेदाद 20 रकात मिल गई, बस आपने हवा देना शुरू कर दिया है। आप उसके तौर तरीके, उनके क्या मसाइल क्या मजबूरी है, उनके और बात है। इसलिए कि वो सेंटर है, वहां पर 10 रकात के बाद कोई जाना चाहे चले जाए, सारे दुनिया वाले आते उनके हिसाब से, उन लोगों ने 10 रकात यानी 8 रकात कोई पढ़ ले और उसके बाद 2 रकात वितर के नियत से और 1 रकात अलग से पढ़ के जा सकता है, और इसी तरह से चेंज करते हैं। आप अगर सऊदी की मिसाल देते हैं, सऊदी अरब में हरमाइन शरीफाइन के अलावा दीगर तकरीबन मस्जिद में 8 ही रकात पढ़ी जाती है। हाँ, 8 ही रकात पढ़ी जाती है। और सबसे बड़ी बात, हमारे लिए हरमाइन शरीफाइन नहीं है, हमारे लिए दलील को किताब सुन्नत है। याद रखे, किताब सुन्नत के मुताबिक अमल करें। और एक आखिरी मसला, रमजान में जिन चीजों में बेकार में उलझे हुए होते हैं, उनमें से एक है रुयत हिलाल का मसला, छोड़ दें उसको, वक्त
ضائع نہ کریں اور استماعیت کا ثبوت دیں سب کے ساتھ چلیں یاد رکھو یہی سلف کا صحیح منہج ہے ایک دن دو دن پہلے کرنا یہ صحیح طریقہ نہیں ہے سب کے ساتھ چلیں اجتماعی مسئلہ یہ مسئلہ حاکم وقت سے ہے انڈیویجول مسئلہ نہیں ہے اس میں اس کے پیچھے ضائع نہ کریں وقت ضائع نہ کر کے عبادتوں میں ریاضتوں میں اور مختلف طرح کے جو نیکی کے کام ہیں ان میں رمضان کو آپ لگائیں اور رمضان کو اللہ کے واسطے کھانے پینے کا شاپنگ کا مہینہ نہ بنائیں کھانا پینا بیگم پکا رہی عصر کے بعد سے اس کے بعد عشاء کے بعد تراوی کا بھی موقع نہیں ہے کیوں بھائی رمضان میں کم کھایا کرو نبی نے فرمایا سحری کھجور کرو پانی کرو جتنا کم رکھو گے بھوک کا احساس تو ہونے دو آپ نے سحری میں اتنا کھایا کہ دن بھر آپ کو بھوک ہی نہیں لگی ہے رمضان کی روحانیت کے خلاف ہے رمضان کی روحانیت کے خلاف ہے بھوک آپ کو لگنا ہے میرے بھائیو اللہ اکبر اور اسی طرح سے رمضان میں روزہ رکھ کے نبی نے فرمایا من لم یدع قول الزور والعمل بی والجہل جس نے روزہ رکھ کر جھوٹی باتیں بےہدہ باتیں رفث گناہ غیبت چغل خوری جہالت کی باتوں کو چھوڑا نہیں اس کے کھانا پینا چھوڑنے سے کوئی فائدہ نہیں ہے نبی نے فرمایا کتنے روزے دار اور قیام کرنے والے اس کا قیام اور بھوک کے سوا کچھ نہیں اس کو ملتا ہے کیوں ہم نے نبی کے طریقے پر نہیں کیا ہے اور روزہ رکھ کر ہم نے فرائض کی پابندی نہیں کی جو روزہ رکھتا ہے اور فرض نمازیں چٹ کرتا ہے اس کا روزہ قابل قبول نہیں ہے جو روزہ رکھتا ہے اور نہ فرض نماز نہیں پڑھتا ہے اہل علم کے راج قول کے مطابق اس کا روزہ قابل قبول نہیں ہے جو نماز نہیں پڑھتا ہے اس کے صدقہ تو خیرات قابل قبول نہیں ہے اس لیے رمضان میں دیکھو قیام اور اسی طرح سے ساتھ ساتھ صدقۃ الفطر کو بھی اس کے ساتھ جوڑا گیا ہے لوگ پوچھتے ہیں تراوی کتنے بجے ہیں عشاء کتنے بجے کوئی نہیں پوچھتا مجھے تو آج تک کسی نے پوچھا نہیں پہلے رمضان میں پوچھتے ہیں شیخ حضرت تراوی کتنے بجے ہیں میں ان کو جواب دیتا ہوں عشاء 8:30 بجے ہیں میرا جواب یہی ہوتا ہے عشاء 8:30 بجے ہیں عشاء فرض ہے بھائی فرض کی اہمیت کا آپ کو اندازہ ہونا چاہیے فرض آپ نے چھوڑ دیا ہے اور یہاں جا کے آپ ٹھیک ہے اس کے بھی اہتمام ہونا چاہیے اور قیام کا مطلب بہت دیر تک کھڑا ہونا کھڑے ہونے کی طاقت جب تک ہے کھڑے ہو کر اللہ کے بارگاہ میں عبادت کریں باتیں اور بھی انشاءاللہ آگے وقتاً فوقتاً آتی رہے گی رمضان میں گزارش کروں گا عبادتوں کا مہینہ بنائیں کھانے پینے شاپنگ غیبت چغل خوری اور بیکار میں ضائع کرنے سونے کا مہینہ نہ بنایا کریں اس رمضان کو آپ ابھی سے تہیا کریں شیڈول بنا کر بہترین رمضان ایک انقلابی رمضان ہماری زندگی میں ثابت ہونا چاہیے دعا رب العالمین سے اللہ تبارک تعالیٰ ہمیں اور آپ کو کئی سنی باتوں پر عمل کی توفیق عطا فرمائے سارے مسلمانوں کی جان مال عزت و آبرو دین و ایمان اہل و عیال کی حفاظت فرما مسلمان جو جہاں جیسے پریشان حال ہے اللہ ان کی پریشانی سے ان کو نجات دے اللہ اس رمضان کو ہمارے لیے خیر و برکت والا رمضان بنا ہماری مغفرتوں کے سعادتوں کا مہینہ بنا اللہ تعالیٰ سارے مسلمان جو ہیں موجود ہیں ان کے دلوں کی جائز مرادوں کو تمناؤں کو پورا فرما جو مانگنے سے رہ گئے اللہ اپنی شان سے نواز دے جب تک دنیا میں رکھنا ایمان و امان کے ساتھ رکھنا خاتمہ بالخیر فرمانا قبر کے سوالات میں ثابت قدمی عطا فرما کے حشر کے میدان میں نبی کے دست مبارک سے پینا نصیب فرمانا حوض کوثر سے پینے کے بعد اللہ تعالیٰ تو ہمیں نبی کی شفاعت و رفاقت نصیب فرما کے جنت الفردوس کے اعلی علیین میں جگہ عنایت فرمانا آمین وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین